हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वी आर रेडी फॉर कैंपेन ट्रिप। दस भी बहुत एक्साइटेड है उसकी पहली कैंपेन ट्रिप के लिए। हेलो दोस्तों, देखिए आज हम एडवेंचरस ट्रिप के लिए निकले हैं। आज क्रिसमस डे है। आज क्रिसमस डे पे हमारा छुट्टी है हम दोनों की, इसलिए हम लोग घूमने निकले हैं। मैरी क्रिसमस टू ऑल ऑफ यू। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भैरव घाट है। ये इंदौर और ओंकारेश्वर रोड पे पड़ता है। ये घाट में इतना ज़्यादा स्लोप और टर्निंग है कि नीचे से आने वाली जो गाड़ियाँ उनको चढ़ने में तकलीफ होती है, तो उनके लिए एक अलग से रॉन्ग साइड पे लेन बनाया गया है। जो नीचे से आने वाली गाड़ियाँ है वो यहाँ से राइट टर्न होती है। और ये देखिए ट्रक आ रहा है, ये अभी राइट साइड पे जाएगा दूसरे वाले लेन में। और हम लोगों को जो जाना है ये वापस हम अपने लेफ्ट वाली लेन में आ रहे हैं। हम लोग आए हैं विश्व के सबसे बड़े शनि मंदिर में। ये शनि मंदिर बाईग्राम में पड़ता है, जो इंदौर ओमकारेश्वर रोड पर स्थित है। तो चलिए दोस्तों, भगवान जी के दर्शन करते हैं, शनि भगवान के और नवग्रह के। दर्शन के बाद जी जी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये नर्मदा नदी है। हम अभी नर्मदा नदी का ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं। अभी हम एग्जैक्ट मोटक्का पे है। ये इंदौर खंडवा रोड पर पड़ता है। हेलो फ्रेंड्स, अब हम पहुंच गए गोपाल मिडवे ट्रीट। वो ये मोरटक्का पे है। हम लोग सुबह से चल रहे हैं। अब हम थोड़ा सा कुछ ब्रेक लेने के लिए रुके हुए हैं यहाँ पे, और रिफ्रेशमेंट के लिए। ये यहाँ की बहुत फेमस शॉप है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्राउड होता है हमेशा ही, स्पेशली वीकेंड्स में जब लोग ओमकारेश्वर दर्शन के लिए आते हैं तो यहाँ रिटर्न में रुकते हैं। ये इसका पार्किंग एरिया है और यहाँ से बहुत अच्छा व्यू है। नर्मदा नदी का ब्रिज भी दिख रहा है, नदी भी दिख रही है। हेलो फ्रेंड्स, देखिए अब हम लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं। अरण्या एडवेंचर क्लब के मेंबर्स आए हुए हम लोगों को यहाँ पे रिसीव करने, और उनकी गाड़ी हमारे को लीड कर रही है। इसके साथ हमारा जंगल सफारी का सफ़र शुरू हो गया है और हम थोड़ी देर में ही एडवेंचर्स क्लब के जो कैंपिंग साइड है वहाँ पे हम पहुँच जाएंगे।
फ्रेंड्स, ये हम लोग अरण्या एडवेंचर क्लब के मेन एंट्रेंस तक पहुंच गए हैं। ये उनका गेट है और होर्डिंग लगा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर उनका मेन कैंपिंग साइट है। फाइनली दिन भर की ड्राइव करके हम अरण्या एडवेंचर कैंप पहुंच ही गए हैं। ये देखिए इसका व्यू, लेक है, कैंपिंग के लिए टेंट है, पावर के लिए सोलर लगे हुआ है। देखिए दोस्तों, देख हम अरण्या एडवेंचर्स पहुंच गए हैं। कितना प्यारा व्यूज है। और वो अगर चार्ज पे नहीं हो रहा तो बटन चालू करके चार्ज कर दो। ये टेंट है, टेंट में हम लोग रुकेंगे। बाहर नदी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सनसेट व्यू। अभी अभी हम कैंप में पहुंचे हैं और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा रिवर और सनसेट हो रहा है। पेड़ों के बीच में से सनसेट होते हुए दिख रहा है। बहुत ही शानदार नज़ारा है ये। हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए अरण्या कैंपिंग का रिवर व्यू। ये देखिए अंश को झूला झूलते हुए, मस्ती करते हुए दर्श के साथ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा कैंपिंग का नाइट व्यू। ये सारे टेंट्स लगे हुए हैं इधर। वहाँ पे बॉनफायर हो रहा है, यहाँ पे भी बॉनफायर हो रहा है, और इधर भी कुछ टेंट्स लगे हुए हैं, लाइटिंग्स है। कि मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। गन, बंदूक, गदर। दो।
ਨੀ ਤੂੰ ਜੱਟ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੋਗੀ ਗਰਮੀ ਚ ਠੰਡ ਹੋਗੀ ਦੇ ਰਹਿ ਕੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗੋਰੀਏ काली रात जकड़ ये ठंडा चांद पकड़ ओ ये काली रात जकड़ ये घटता नहीं अब अकेले तन्हा सफर ओ हर रात में तू आए नजर घटता नहीं अब अकेले तन्हा सफर दूध भी दे ही पापा अभी ठंडा करके देंगे ना अंकल बना रहे हो बोल रहे थे सही जाए ना सही जाए ना सही जाए ना का प्यार बिन तेरे ये लम्हा भी दुश्वार है धड़कनों को तुझसे ही दरकार है तुझसे चाहते तू जो मिली एक दिन मुझे मैं कहीं हो गया लापता ओ जान जान दोनों जहां मेरी बाहों में आ भी जा ओ जान जान दोनों जहां मेरी बाहों में आ भी जा बेबी दरवाजे को कुंडी मारो कोई न बच के जाने पाए डीजे को समझा दो म्यूजिक गलती से भी रुक ना जाए तगड़ा जो फील करे वो जाके तो रेड बुल जिसको डांस नहीं करना वो जाके अपनी भैंस चराए आज की रात है कल से वहीं पे आपे है जी भर के नाच लो ना घर वाले ना मापे हैं पे अपना राज है डरने की क्या बात है ये तो बस शुरुआत है अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है ये तो बस शुरुआत है बाद में न ये देखिए दर्श आज उसकी फर्स्ट कैंपेन नाइट में है और अपना टेंट के मज़े लेते हुए टेंट में आके सो गया है। ये इसका टेंट है। दर्श आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे? अच्छा लग रहा है? मज़ा आ रही है? एंजॉय कर रहे हो? अरे वाह। बाय, गुड नाइट। गुड नाइट फ्रेंड्स, अभी हम सोने जा रहे हैं। हमने हमारा टेंट पैक कर लिया है, अब हम सोने जा रहे हैं। गुड नाइट, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। सुबह के 6:15 बज रहे हैं। अब बाहर देखते हैं कैसा मौसम है। सनराइज देखने के लिए हम लोग जल्दी उठ रहे हैं। देखिए बाहर अभी काफ़ी अंधेरा है पर आसमान बहुत सुंदर हो रहा है। सब लोग अभी तक सो रहे हैं, ऐसा लग रहा है। बाहर अंधेरा सा है। ये देखिए सूरज निकलने वाला है। ये देखो अतुल सुबह सुबह डैम के पानी में सीधे मुंह धोते हुए।
ही लूँगा। बहुत जल्दी आ गया भैया। सनराइज हंसों का जोड़ा बता बिल्ला की जोड़ी पानी में फोटो खिंचाते हुए। ये पूरा ये अतुल पानी के मजे लेते हुए। हेलो दोस्तों, देखिए हम लोग आज ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं। अभी जंगल में घूम रहे हैं। ये देखिए सभी लोग कतार में चल रहे हैं। हम लोग कहाँ हैं? ट्रैकिंग पे। ट्रैकिंग में यहाँ पे क्या है? टाइगर। देखिए फ्रेंड्स, अब हम लोग का ट्रिप खत्म हुआ है। हम लोग यहाँ से निकल गए कैंप से। इधर राइट दो एक नंबर गया, एक नंबर चल रही कंटिन्यू चल रही, कोई दिक्कत नहीं, कंटिन्यू चल रही। ये जाम लगा पड़ा, लंबी लाइन कतारी चल रही सीधे, तो यहीं करिए तो ट्रक वाले वो कर देते हैं। ये पहाड़ है ना इधर। हम 9 बजे तक अपन पहुंच जाएंगे ना बप्पू मामा। लिखा हुआ है।
देखिए दोस्तों, हम लोग वापस अब लॉन्ग ट्रिप से आ गए। जंगल सफारी पर गए थे हम लोग कल, क्रिसमस डे वहाँ सेलिब्रेट किया। वापस हम लोग अपने घर पहुँच गए हैं। बहुत अच्छा हम लोग का सफ़र रहा है। देखिए दोस्तों, हम लोग वापस अब लॉन्ग ट्रिप से आ गए। जंगल सफारी पर गए थे हम लोग कल, क्रिसमस डे वहाँ सेलिब्रेट किया। वापस हम लोग अपने घर पहुँच गए हैं। बहुत अच्छा हम लोग का सफ़र रहा है।